माय व्लॉग। तो आज मैं ऑटो में तब्बू में आज आपको हम झुला के आते हैं, ठीक है। बाय, अभी मैं आती हूँ। भाई मैं पहले चप्पल निकालने का आप उनको काजू हट जा। 1 2 3 1 2 काजू थोड़ा सा उधर हो जाओ बाबू। मैं भी तो लटकूंगी, यहाँ पर गैप नहीं, उधर हो जाओ थोड़ा सा, मुझे झूलना है। हिला डाला ना, है ना बाबू, हिला डाला ना तुमको, हिला डाला ना, है ना, हिला डाला ना तुमको। आज है डे 2 और मेरी छोटी बहन आज मुझे प्यार करते हुए आज है डे 2। ये लो मामी। रहने दे, लग जाएगी। काजू करवा रही खुद में। हाँ। क्या? ये काजू छोड़ दे। तेरी तो पीछे डाल रखी है इसने क्योंकि मैं घर ना जा पाऊँ। अभी मैं आती हूँ, ठीक है गाइस। काजू चप्पल पहन। हेलो गाइस, अब मैं आगे की काजू बहुत फटली पागल। चले रुक जाओ, आई मैं। मम्मी सर मुझे सुबह सुबह तैयार कर दोगे क्या? नीला के नीला धो के और फिर सुबह सुबह ही तैयार कर देना। अच्छा, अब तो पूरे दिन फिर परी बन के घूमेगी। हाँ, पंची मर्ची उड़ू फिरू मस्त लगन में। बड़ी शानी से पैंट तो लिख रहे ना, और इसे पंची मर्ची उड़ू फिरू मस्त लगन। उधर देख लो पीछे। मम्मी किस लिए बुलाया है? किस लिए बुलाया है? अरे बाल बुल सही कर लो। क्यों? केक का ऑर्डर देने चलेंगे। चलो, कौन सा? आपको पता है मैं कौन सा केक ऑर्डर करूंगी? 3 लेयर वाला, या फिर मैं 4 लेयर का कर लूंगी। पापा भी साथ आ रहे हैं। क्यों? पापा क्यों नहीं जाएंगे? अच्छा, फिर पापा की जरूरत नहीं है। है। फिर मैं बस पूछ रही हूँ, पूछो मत। हर जगह पापा नहीं, हम चले जाएंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, कोई बात थोड़ी होती है। पापा तो पैसे तो पापा ही देंगे ना। फिर क्रीम कहाँ है तेरी? क्रीम। ऐसे सारी चीज इसके अंदर है मेरी, परफ्यूम सब कुछ। रुक जा थोड़ा सा। ना लगानी, मुंह ना धोए ना, गंदा हो जाएगा। और भी दिख रहे हैं तेरे हाथ? तू लगा तो मैं बताऊँ। 2 हाथ ये बाल बुआ पलूरा। कल तो मैं पहनूंगी अपनी फ्रॉक।
मजे आ जाएंगे मुझको तो। मम्मी बकेट बकेट धोने के लिए क्या बकेट धोने के लिए क्या बोलते हैं? मतलब जैसे नानी बोलते हैं बकेट धो रही है फटाफट। बकत से मतलब जल्दी सुबह। अच्छा क्या कर रहे हो? ये छोटी बना रहे हो? सारी चीज भरी पड़ी है इसके अंदर मेरी। फ्राइज। अच्छा पीछे को बाल करोगे, फिर एक सुंदर सी टोटी बनाओगे। मैंने हाथ धो लिए। ऐसे करो ना। अच्छा पापा हम जिस शॉप पे पहुंचेंगे उस शॉप पे पापा आ जाएंगे फिर? यहीं आएंगे घर पे। अच्छा दिखाओ। ठीक है चलो। ठीक है ना छेड़। इधर आओ। फोन कर दे। हम होगी रेडी, तभी बात कर जाते हैं। दूध लेने जा रहे हैं। नर्स केक ले यहाँ पर सब